और अब बढ़ते हैं आगे, बरेली हिंसा की बात करते हैं। बरेली हिंसा से जुड़े लोगों पर प्रशासन का एक्शन लगातार चल रहा है। तौकीर रजा के करीबियों पर ताबड़तोड़ बुलडोजर प्रहार हो रहा है। मौलाना तौकीर रजा के करीबी वाजिद बेग के बारात घर पर दूसरे दिन भी बुलडोजर का प्रहार हुआ। पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर बारात घर को जमींदोज करने का काम शुरू किया गया। इज्जत नगर के फरीदपुर में वाजिद बेग के बारात घर पर दूसरे दिन सुबह 11 बजे से ध्वस्तीकरण की कार्रवाई शुरू हुई। 3 JCB 2 पोकलेन मशीनों को बारात घर जमींदोज करने में लगाया गया। इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाजिद बेग के बारात घर पे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ध्वस्तीकरण की कार्रवाई को शुरू कर दिया गया है। आज दूसरा दिन है और कल पहले दिन में लगभग 35% बारात घर को नेस्तनाबूद कर दिया था, तोड़ दिया गया था। हालांकि इससे पहले वाजिद बेग के भाई ने 26 सितंबर को हुई हिंसा के सिलसिले में यहाँ किसी भी बैठक से इनकार किया। बिल्कुल निराधार गलत आरोप है। हम खुद SP सिटी साहब के यहाँ गए, कप्तान साहब के यहाँ गए, DIG साहब के यहाँ गए, कोई ऐसा एविडेंस नहीं है। हमने पूरे जीवन में कभी उनसे कोई बात नहीं करी है, पूरे जीवन में कोई बात नहीं करी। घटना की तो छोड़ ही दो आप। योगी सरकार में ये मैसेज साफ साफ दे दिया गया है। हिंसा की साजिश रचने वालों का पूरा हिसाब होगा। अजय कश्यप, बरेली, जी मीडिया।